आपके फ़ोन में अगर साउंड का प्रॉब्लम है, तो उन्हें ठीक कैसे करेंगे? फ़ोन आ रहा है, रिंग बज नहीं रहा है, तो इन्हें आप ठीक कैसे करेंगे? तो चलिए मैं आपको सेटिंग बताता हूँ। देख सकते हैं मैं मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहाँ पे आपको सीधा जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफ़ेस देखने को मिलेगा, तो सीधा यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है? इस पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा इंटरफ़ेस देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा मीडिया कट लगा हुआ है, इनको हम पूरा से बढ़ा देंगे, ठीक है? उसके बाद यहाँ पे रिंगटोन भी हमारा कट लगा हुआ है, तो इसको भी बढ़ा देंगे, ठीक है? अगर ये सब करने के बाद भी आपका सेटिंग ऑन नहीं हो रहा है, रिंग नहीं बज रहा है फ़ोन आने के बाद, तो आपके फ़ोन में अगर बाय इन केस ये वाला सेटिंग है डू नॉट डिस्टर्ब का, तो इनको आप ऑफ़ कर दें। ये सब ठीक रहने के बावजूद भी अगर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन ये ऑन रहता है, तो आपका रिंग नहीं बजता है, तो इनको आप ऑफ़ कर दें।